वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। तो ये कौन सा वाला है? कौन सा वाला, इसको क्या बोलते हैं? ख नहीं, सी। और इसका इसका जो साउंड है और इसका साउंड क्या है? इसका साउंड दोनों का एक ही साउंड है। सी और के का साउंड एक जैसा है, दोनों का एक ही साउंड है। इसे हम कौन सा बोलते हैं? कर्ली, कर्ली नहीं, कर्ली, कर्ली। और ये किकिंग, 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 ठीक है। ये कर्ली और ये किकिंग। हाँ, अब संगमवाड़ी के बच्चे बताएंगे। ओके, ये संगमवाड़ी सेंटर कौन सा है? इसको बोलते हैं कर्ली, कर्ली, कर्ली। और ये कौन सा है? किकिंग, किक मारने वाला। कैसे? किक मारने वाला। इसकी ये टांग बनी हुई है ना, टांग बनी हुई है, तो टांग से क्या मारता है? किक, किकिंग, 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 क्या कहिए? किकिंग। किकिंग, वेरी गुड। अब जरा मेरे को बताइए साउंड इसका क्या है? बोलिए। हाँ, के साथ मैंने मोमबत्ती रात ये कट देती है ये। अब मैंने और हैट मिल गया तो क्या बन गया? वेरी गुड, क्या बन गया? ये क्या बना? और एन, क्या बना? ये पी तो है ही नहीं, पी तो दो थे। मैं पूछ रही हूँ शिवॉय, मैं पूछ रही हूँ कि और एन क्या बना बेटा? और एन क्या बना? वेरी गुड। संगमवाड़ी सेंटर, जोर से बोलिए। क्या बना? वेरी गुड। इस के साथ मैंने अगर ये मिला दिया तो क्या बन गया? कैट। कैट क्या होता है? कैट क्या होता है? बिल्ली। हाँ, वेरी गुड। अच्छा, दोबारा पढ़ेंगे। क्या है ये? और क्या है ये? तो क्या बना? और इसके साथ ये मिला दिया तो क्या बना? कैप। क्या बना? कैप। तो कैप क्या होता है? कैप क्या होता है? हाँ, कैप क्या होता है? हम लोग जो पहनते हैं धूप में वो। हाँ, और उसे हिंदी में क्या बोलते हैं? हाँ, वेरी गुड। अच्छा, ये क्या है? किकिंग, किकिंग। और ये इसके साथ तो मिल गया तो क्या बन गया? क्या बन गया? वेरी गुड।
किक के साथ मैंने ये क्या मिला दिया? किट वेरी गुड, क्या बन गया? किट खेत। वेरी गुड, वेरी गुड। किट का क्या मतलब होता है, कौन बताएगा? मम्मा नहीं, किड। किट का किड क्या मतलब होता होता है मतलब कि हम लोग जो होते हैं मतलब कि चिल्ड्रन। नहीं, वो तो किड होता है, डी। वो तो हमने किया नहीं अभी, कि डी का साउंड तो हमने किया नहीं है। वो ये है किट। अच्छा ये बताइए, सबके घर में कोई दवाई का डब्बा होता है, मेडिसिन बॉक्स, है ना? उसमें अगर चोट लग जाए, डिटॉल की बोतल होती है, उसमें एक पट्टी होती है, उसमें और क्या हो सकता है, और क्रोसिन होती है, बुखार की दवाई होती है, थर्मामीटर होता है, ये सब चीजें हमारे घर में है कि नहीं? तो ऐसा डब्बा हमारे स्कूल में भी होता है या हमारे घर में होता है, उसे हम बोलते हैं फर्स्ट एड किट। किट क्या बोलते हैं? फर्स्ट एड किट। किट का मतलब कोई ऐसा सामान जो हम इकट्ठे एक जगह पे रखते हैं। मतलब अब जैसे ऐसे जैसे हमारे पास घर में सुई धागा होता है ना, सुई धागा होता है ना, मम्मा के पास एक डब्बे में सुई है, धागा है, बटन है, कैंची है ना? उसे हम बोलते हैं, उस डब्बे को हम बोलते हैं ये हमारा सुइंग किट है। क्या है? सुइंग किट, यानी कि सिलाई का डब्बा।